નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલ માં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયો ની અંદર આપણે ધોરણ અગિયાર વિષય છે હિન્દી જેનું પાઠ સોળમો જેનું નામ છે કલ્પના શક્તિ આ પાઠના સ્વાધ્યાય પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો સારો લાગે તો લાઈક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન ઓન કરો સિથી માર આગળના નવા વિડિયો પણ આપને મળતા રહે તમાર વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પાઠની પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોર માં જઈ અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ STD એકທີવાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરો છેમાં આપને ધોરણ 11 તમામ વિષયના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશનની પીડીએફ જોવા મળશે તો આશા રાખું છું અમારી એપ્લિકેશન આપને ગમશે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો તો ચાલો મિત્રો હવે શરૂ કરીએ પાઠ 16 કલ્પના શક્તિ प्रश्न एक सही विकल्प चुनकर उत्तर दीजिए पहला प्रश्न कल्पना शक्ति किस संस्कार का परिणाम है तो जवाब होगा दूसरा प्रश्न मतीराम और भूषण कैसी कविता लिखते थे तो उत्तर होगा ग वीर रस से परिपूर्ण तीसरा कपिल ने कितने तत्वों की चर्चा की है उत्तर होगा ख पच्चीस चौथा प्रश्न कल्पना लेखक कल्पना को लेकर कैसे रहने के लिए कहते हैं उत्तर होगा क चोक्स पांचवा लेखक ने कल्पना जन्य को कैसा बताया तो उत्तर होगा ग क्षणिक और नस्वर दूसरा प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहला गीत गोविंद किसकी रचना है तो गीत गोविंद श्रृंगार रस के प्रसिद्ध कवि जयदेव की रचना है दूसरा लेखक ने कल्पना की कैसी बला कहा है तो किसी ने कल्पना पिसाचिनी का और छोड़ नहीं पाया तीसरा रेखा गणित के प्रवर्तक कौन है तो रेखा गणित के प्रवर्तक उगते दिलस यानी कि यूक्लिड है चौथा प्रश्न मनुष्य में सबसे बड़ी अद्भुत शक्ति कौन सी है तो मनुष्य में सबसे बड़ी अद्भुत शक्ति उसकी कल्पना शक्ति है जिसे प्रतिभा भी कहते हैं प्रश्न तीन दो तीन प्रश्नों में दो दो तो वाक्य में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न कविजन नई नई रचनाओं के जरिए क्या दिखलाते हैं तो कविगण अपनी कल्पना शक्ति के द्वारा जगत स्रष्टा ब्रह्मा के साथ होड करते हैं वे अपनी नई नई रचनाओं के जरिए न जाने कितनी सृष्टि निर्माण चातुरी दिखलाते हैं दूसरा प्रश्न लेखक ने किन कवियों की कल्पना शक्ति पर चित्त और मुग्ध है कवियों की रचनाओं में कल्पना शक्ति का पूर्ण उद्भाग देखा जाता है इस दृष्टि से कवि कालिदास श्री हर्ष शेक्सपियर तथा तो मिल्टन आदि कवियों की कल्पना शक्ति पर चित चकित हो और मुग्ध है तीसरा प्रश्न कवि अपनी कल्पना शक्ति के द्वारा किसके साथ होड करना अनुचित तो समझते हैं तो, कवि अपनी कल्पना शक्ति के द्वारा जगत के स्रष्टा ब्रह्मा के साथ होड करना अनुचित नहीं समझते इनका कारण यह है कि जगत स्रष्टा ब्रह्मा को एक ही बार जो कुछ न कुछ बन पड़ा सृष्टि निर्माण कौशल दिखाकर मुक्त हो गए पर कवि अपनी कल्पना शक्ति के द्वारा नित्य नई नई रचनाएं गढ़कर सृष्टि निर्माण चातुरी दिखलाते रहते हैं चौथा प्रश्न कल्पना शक्ति में किन को परखने की कसौटी है उत्तर कल्पना शक्ति में कल्पना करने वाले व्यक्ति के हृदयगत भाव या मन को परखने की कसौटी है प्रश्न चार पांच छह वाक्य में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न बालकृष्ण भट्ट के निबंध लेखन की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए तो श्री बालकृष्ण की गिनती हिंदी के अच्छे निबंधकारों में की जाती है उन्होंने विविध विषयों पर निबंध लिखे हैं उनके निबंध कल्पना प्रधान नहीं है वे निबंधों में व्यवहार बुद्धि को अधिक महत्व देते हैं उनकी शैली और सरस कल्पना पिशाचिनी अथवा भूतनी किस भाव से कहा है उत्तर लेखक ने कल्पना को एक महत्वपूर्ण शक्ति माना है उनके अनुसार कवियों और लेखकों ने इस शक्ति के बल पर ही अमर काव्य और साहित्य की रचनाए की है परंतु लेखक ने व्यंग करते हुए कल्पना को भूतनी या पिशाचिनी भी कहा है लेखक मानते हैं कि सिर्फ कल्पना करना ही पर्याप्त नहीं होता कल्पना के साथ साथ अभ्यास का होना भी जरूरी है वरना संपूर्ण भारत ही इस कल्पना के पीछे नष्ट हो गया जहाँ कल्पना के अलावा कर दिखाने योग्य कुछ रहा ही नहीं प्रश्न पांच आज स्पष्ट कीजिए पहला प्रश्न यह कल्पना बुरी बला है तो मनुष्य तरह तरह की कल्पनाएं करता है निरर्थक कल्पना करना हवा में तीर मारने के समान होता है कल्पना का तब कोई उपयोग नहीं होता जब तक उसे कार्य रूप में परिणित न किया जाए इसलिए मन बहलाव के लिए तरह तरह की कल्पनाएं करना बुरी बला ही है दूसरा प्रश्न मनुष्य की अनेक शक्तियों में कल्पना शक्ति भी एक अद्भुत शक्ति है उत्तर मनुष्य अपनी मानसिक शक्तियों के बल पर अनेक कार्य पूरे करता है उसकी विभिन्न मानसिक शक्तियों में कल्पना शक्ति एक अद्भुत शक्ति है कल्पना शक्ति के बल पर ही अनेक लोग बड़े बड़े कवि विचारक वैज्ञानिक विभिन्न सिद्धांतों के प्रवर्तक और प्रतिभावान मनुष्य कहलाते हैं जिनकी चर्चा देश दुनिया में होती है इस तरह मनुष्य की कल्पना शक्ति भी एक अद्भुत शक्ति है प्रश्न समास भेद बताइए तर्क वितर्क तो तर्क और वितर्क द्वंद्व समास महादार्शनिक यानी महान दार्शनिक कर्मधारय समास सृष्टि निर्माण यानी कि सृष्टि का निर्माण तत्पुरुष समास निर्माण कौशल यानी कि निर्माण का कौशल तत्पुरुष समास तो विद्यार्थी मित्रों पाठ सोल कल्पना शक्ति ના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો પૂરા થઈ છે આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો તેમજ પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ સંજય પટેલ ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલમાં ઇન્સ્ટોલ કરો જેમાં આપને ધોરણ દસ ધોરણ અગિયાર તમામ વિષય સ્વાધ્યાય સોલ્યુશનની પીડીએફ જોવા મળશે તો આશા રાખું છું અમારી એપ્લિકેશન આપને ગમશે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો ફરી મળીશું નવા વિડીયો સાથે ત્યાં સુધી આવજો